तो भाई लोग क्या हाल चाल, करते अपनी गाड़ी का कोल्ड स्टार्ट। आज है 12 जनवरी और टाइम हो रहा है 12:30। और इस टाइम टेम्परेचर देखो तुम कितना है, ऑलमोस्ट 13 डिग्री। देख रहे हो, दिन में भी इतना टेम्परेचर है। तो करते हैं इसका कोल्ड स्टार्ट और देखते हैं गाड़ी हीटअप होती है अभी। सिंगल सेल्फ में स्टार्ट और इसके एग्जॉस्ट नोट सुनो आप। इतनी दूर से भी एग्जॉस्ट नोट ही आ रही है। चलते हुए तो मज़ा आता है इसके एग्जॉस्ट नोट में, फुल मज़ा आता है। इस टाइम भागती है एग्जॉस्ट नोट में, मज़ा आता है सुनने में। ये रहा हमारा चैनल, इंस्टाग्राम आईडी और यूट्यूब आईडी। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो यार।